ओके, गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट. लेट्स स्टार्ट टूडेज क्लास. अप टू लास्ट क्लास और इन द लास्ट वीडियो लेक्चर वी हैव डिस्कस अबाउट द फैराडेज फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस एंड ऑल्सो वी हैव डिस्कस प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू इट. वट इज़ फैराडेज फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस? दैट द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपोजिटेड इज इक्वल टू इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ दैट सब्सटेंस इंटू क्वान्टिटी ऑफ करेंट पास थ्रू दैट सोल्यूशन, और यू कैन से इट इज जेड आई टी. This was your Faraday's first law of electrolysis. And now we will go to Faraday's second law of electrolysis. This is our discussion for this video lecture. Faraday's second law of electrolysis. Now in this Faraday's second law of electrolysis, what we will discuss that the amount of substance deposited at different electrodes when different type of cells are connected in a series is proportional to their equivalent masses. Eta tumaro Faraday second law thila, mu yaku ahuri detail akare jibi. Actually prathome mu law kahibi nahi, just I will prove the law first, then we will go to or to write the law. Ame prathome law ta ku prove karba, ba tumhe dekhbo actually law mane jenda thisi kana, that's some logic. बा ल गोटे प्रूफ हेला परे ही लॉटा दिया हसी, तो तुम्हें निजे से लॉ के एबे कोही पारबो जे काना हबा से लॉ, तो पहला आमे से प्रूफ के जाऊं और सेकंड लॉ रे से फर्स्ट लॉ रो ही एप्लीकेशन आसवा एक्चुअली. तो सपोज देयर आर थ्री इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस आर देयर. तीनटी इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन अछि, यू कैन टेक मोर देन थ्री ऑल्सो. तीन रो अधिका भी इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन निया जाई परबा. Now suppose in this electrolyte solution we have taken AgNO3 as an electrolyte, here we have taken zinc sulfate in the as an electrolyte solution, and again here we have taken, you can take any electrolyte, suppose H2 gas I have taken here, or H2SO4 I have taken. Now if you will see all these electrolyte solution are connected in a series, with a series re connection hei chi, series connection enti dekha jai parwa. So this is the positive electrode, this is battery, then we can have this is negative electrode, this is positive electrode, and this electrode is connected to this electrode, a electrode ya sahita connection heichi, ye kon thibo negative, ye kon thibo what it will be also negative, then what these two will be positive and negative. So this is how you can show the series connection. So up to now you all clear? So see this diagram, this is the series connection I have made with three electrolytic cell. Tinta electrolytic cell achi, amu tinta electrolytic cell ko series connection re neichi. Now positive negative, negative positive, positive negative, and here is same battery is connected to all these three electrolyte cell, means I can say the same amount of current is passed through all this electrolyte solution. Taku suppose me Q neli, because samast series re connection hei janti, gote battery re connection hei janti, so I can say all three electrolyte solution are connected in a series, and the same amount of current Q is passing through all this electrolyte solution. So bu electrolyte solution deiki saman amount ra current pass karuchi. Now let's see, सपोज आम एस इलेक्ट्रोलाइट कथा आम चिंता करवा. नाउ एट दिस इलेक्ट्रोड, एट दिस कैथोड इलेक्ट्रोड, एट दिस कैथोड इलेक्ट्रोड व्हिच वन विल डिपोजिटेड Ag+, इटी Ag+ NO3- हेबो. नाउ व्हाट अमाउंट ऑफ Ag विल डिपोजिटेड, केते Ag डिपोजिटेड हेबो. फैराडेज फर्स्ट लॉ कौन कहे आमको, अकॉर्डिंग टू फैराडेज फर्स्ट लॉ अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपोजिटेड इज इक्वल टू द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ दैट सब्सटेंस इनटू अमाउंट ऑफ करंट पास थ्रू द इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन. माने WAg इज इक्वल टू ZAg इंटू Q हेबो कि नहीं, क्लियर? दिस इज फ्रॉम
फैराडेज़ फर्स्ट लॉ एटा हमें फैराडेज़ फर्स्ट लॉ रु जानी पारु छु फैराडे फर्स्ट लॉ जे w इज इक्वल टू z ag इनटू q हेबो क्लियर ऑल क्लियर ऑन दिस ऑल क्लियर ऑन दिस नाउ व्हाट अबाउट द अमाउंट ऑफ जिंक डिपॉजिटेड केते जिंक एठी डिपॉजिट हेबो जेड एन टू प्लस मुन होची ये एठी कैथोड डिपॉजिट हेबो सॉरी ए साइड को आसीबो आई एम सॉरी दिस इज द कैथोड फॉर दिस त जिंक 2 प्लस केते डिपॉजिट हेबो एठी w द अमाउंट ऑफ जिंक डिपॉजिटेड इज इक्वल टू जेड ऑफ जिंक बाय इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ जिंक इनटू अमाउंट ऑफ करंट पास थ्रू द सॉल्यूशन दिस इज इक्वेशन 2 ठीक सेमती आम यही जगह रे एटी हाइड्रोजन गैस लिबरेट हेबो बिकॉज़ एच प्लस दे कि एटी रिडक्शन हेबो सो हाइड्रोजन गैस लिबरेट हेबो सो अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन गैस लिबरेटेड केते हेबो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ हाइड्रोजन गैस इनटू क्यू क्लियर ऑल क्लियर ऑन दिस सो दिस इज हाउ यू कैन कंपेयर द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपॉजिटेड अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपॉजिटेड एट डिफरेंट इलेक्ट्रोड डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रोड रे एटी एच टू न करके एच कले भी चलो सो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ हाइड्रोजन इनटू क्यू इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ जिंक इनटू क्यू इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर इनटू क्यू ऑल क्लियर ऑन दिस समस्त इतकी पर्यंत बुझी पालो सो व्हाट एवर आई हैव डिस्कस्ड टिल नाउ इट वाज नॉट ए न्यू थिंग दिस वाज जस्ट द एप्लीकेशन ऑफ इट इज जस्ट द एप्लीकेशन ऑफ फैराडेज फर्स्ट लॉ एटा फैराडेज फर्स्ट लॉ रो एप्लीकेशन मु एठी लिखिछि ऑल क्लियर ऑन दिस इतकी पर्यंत क्लियर हेलो समस्ते नाउ लेट्स फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 इक्वेशन 1 को हम इक्वेशन 2 सहित डिवाइड कर दू माने फ्रॉम तुम्हें जे कोनसी टाइम ले चलिबो फ्रॉम 1 एंड 2 क्लियर w ag बाय w जिंक बा मैं तांको रेशियो काटि दमा अमाउंट ऑफ सब्सटेंस सिल्वर डिपॉजिटेड और अमाउंट ऑफ सिल्वर डिपॉजिटेड टू द अमाउंट ऑफ जिंक डिपॉजिटेड कोन होबो z ag into q divided by z zinc into q hebo na nai now q q can be cancel out q q cancel hei paribo so what you got here you got w ag by w zinc is equal to z ag by z zinc clear hai gelo now multiply 96500 बोध हियर ए जगह भी 96500 मल्टीप्लाई करा जाऊ आ ए जगह भी 96500 मल्टीप्लाई करा जाऊ कटे जीव किछ असुविधा नहीं सो वी कैन डू इट w ag बाय w जिंक इज इक्वल टू सपोज मु ऊपरे 96500 मल्टीप्लाई करली एवं तळे मध्य 96500 मु मल्टीप्लाई करली यू नो देयर इज अ रिलेशनशिप दैट इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट इज डिफाइंड एज इक्विवेलेंट मास ऑफ दैट सब्सटेंस एटा करा हितला जे कोन से भी सब्सटेंस रो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट तुम बाहर करिवो केंदी बाहर करिवो इक्विवेलेंट मास ऑफ दैट सब्सटेंस डिवाइडेड बाय 96500 बट 96500 थिला सो व्हाट विल बी नाउ हियर यू कैन से इक्विवेलेंट मास इज इक्वल टू कैन आई राइट जेड इनटू 96500 और 96500 लिखि पारबी की देख ये आगे तुम जान फैराडेज फर्स्ट लॉ पढ़ा बेल मुझे ये जिनसे कही तो इक्विवेलेंट मास इज इक्वल टू जेड इनटू 96500 हेबो तो ये जगह से समान जिनिस देख जेड इनटू 96500 अच्छी ये जेड ऑफ जिंक इनटू 96500 अच्छी तो ता मीनिंग तुम्हें कौन पाच सो यू आर गेटिंग हियर डब्ल्यू एजी बाय डब्ल्यू जिंक इज इक्वल टू डब्ल्यू एजी बाय डब्ल्यू जिंक इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ जिंक सॉरी व्हाई जिंक सिल्वर एटा सिल्वर अच्छी सो यू कैन राइट सिंपली इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर जेड ऑफ जिंक इनटू 96500 मीन्स इक्विवेलेंट मास ऑफ जिंक रहिला कि नहीं सो व्हाट यू फाइंड
जी सिल्वर केते डिपोजिट हेबो जिंक केते डिपोजिट हेबो तुम्हें तांकर इक्विवेलेंट मास मानकर रेशियो को लेकिन तुम्हें कंपेयर कर पारिबो। दिस इज हाउ फेराडे सेकेंड लॉ इज डिराइव्ड। एंती फेराडे सेकेंड लॉ डिराइव्ड होइछि माने कौन जदि कोनोसी भी जगार गोटे दुईटा रु किंबा दुईटा किंबा दुईटा रु अधिक इलेक्ट्रोलाइट सल्यूसन सीरीज रे कनेक्शन होइछन एंड इफ सेम अमाउंट ऑफ करंट इज पास थ्रू दैट सल्यूसन देन द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपोजिटेड एट डिफरेंट इलेक्ट्रोड रे जेन जेन अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपोजिट होतिबे दैट इज प्रोपोर्शनल टू देयर इक्विवेलेंट मासेस। तांकर इक्विवेलेंट मास संगे से प्रोपोर्शनल हेबा इतर अर्थ हला जेन एलिमेंट रो इक्विवेलेंट मास जितकी अधिका हेबा आमे कहमा सेई जागा रे सेतकी अधिका अमाउंट रो सब्सटेंस डिपोजिट हेबा माने सिल्वर और जिंक भितरे जार इक्विवेलेंट मास अधिका थिबा सेई सब्सटेंस सेतकी अधिका डिपोजिट हेबा। प्रोपोर्शनल अर्थ होजे एटा सपोज तीनटा इलेक्ट्रोलाइट अछे बा तीनटा सब्सटेंस डिपोजिट होजे बी सी डी एंती तीनटा सब्सटेंस डिपोजिट होजे बी डिपोजिट होजे सी डिपोजिट होजे डी डिपोजिट होजे तुमको पचरा गला केन सब्सटेंस रो अमाउंट केते हेबा बा केन सब्सटेंस सबुथरु बेसी डिपोजिट हेबा केनदी जानबो समस्तंगर इक्विवेलेंट मास के काढ़ी देबो जार इक्विवेलेंट मास जेन जितकी अधिका थिबा आमे कहबा सेही सब्सटेंस सेतकी अधिका डिपोजिट हेबा। सब मुई कहली इलेक्ट्रो इक्विवेलेंट मास ऑफ डी इज ग्रेटर देन बी एंड सी देन डी विल बी डिपोजिटेड हाईएस्ट डी सेठी हाईएस्ट डिपोजिट हेबो। एटा होजे फेराडे सेकंड लॉ रो मीनिंग मन रख द फेराडे सेकंड लॉ ताले कोन होला व्हेन टू और मोर इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन when two or more electrolyte solutions are connected in a series and same amount of current pass through that solution then amount of substance deposited or liberated at different electrode is proportional to their I hope you all are clear up to now. So kete substance deposit haba that will be proportional to their equivalent masses. Thik semti tama equation 2 3 ku neki bi bahar kori parbo 1 3 ku neki bi bahar kori parbo you can take any one as your example. Suppose ame WAG by amount of silver deposited to that of amount of hydrogen gas liberated je ame compare koriba then what it will be equivalent mass of silver by equivalent mass of hydrogen इटा हेब ना नाई वेरी सिंपल। दिस ऑल्सो कैन बी रिटर्न फ्रॉम फेराडे सेकेंड लॉ ये भी फेराडे सेकेंड लॉ रु लिखा जाय पारिबो बुझीगला समस्त की क्लियर हो समस्ते ऑल क्लियर ऑन दिस मु यार नोट्स तुमको पठे दे पारिबी तुम्हें एथि कांसेप्ट केवल क्लियर हो तो कांसेप्ट समस्ते बुझी पारलो व्हाट इज फेराडे सेकेंड लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस आई होप देयर इज नो डाउट ऑन दिस या ऊपर कहारे आउ डाउट नथिबो फेराडे सेकेंड लॉ ताले कोन हला सो व्हेन सेम अमाउंट ऑफ or when same quantity of electricity is passed through different electrolyte solution connected in a series eta important hai ete bele different electrolyte solution series re connection heithibe au saman quantity ra current pass kara jauthibo sei samay re the amount of substance deposited or liberated at different electrodes is directly proportional to their equivalent masses bujhi parla samaste eti ki clear he gala samaste this is all about your faraday's second law प्रथमे तुम्हें लॉ को लिखि देबो लॉ मु कहि देली ऑलरेडी आउ थरे कहि दउची लेख लॉटा को व्हेन द सेम क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी लिखि पारबो तुम्हें मोर संगरे संगरे व्हेन सेम क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज पास्ड थ्रू डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन सॉल्यूशन ना लिखले चलबा डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स connected in a series ita important the masses of substance deposited or liberated at different electrodes
at different electrodes are proportional to their equivalent masses. Are proportional to their equivalent masses. I hope कहार आउ डाउट नहीं थे तुम्हें या लिटरेचर भी लेखिपार एमती ये क्वेश्चन आकार लिखिदी पार इटा को तुम एमती भी लिखिपार अमाउंट ऑफ सिल्वर डिपोजिटेड डिवाइडेड बाय अमाउंट ऑफ जिंक डिपोजिटेड इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ जिंक ठीक सेमती क्वेश्चन भी लिटरेचर आकार लिखिपार अमाउंट ऑफ सिल्वर डिपोजिटेड बाय अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन गैस लिबरेटेड इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ हाइड्रोजन तो ल लिखि सारापर डायग्राम ड्र कर डायग्राम ड्र कला एमती डिराइव करा लिखिदेव यहाँ लिखिदेव आ तले दरकार पड़े लिटरेचर आकार भी लिखिदेव बुझीगला समस्त फेरेडे सेकेंड ल फेरेडे सेकेंड ल समस्ते बुझीपार आई होप देयर इज नो डाउट ऑन दिस या उपरे कहार भी डाउट नथिबा मते जहाँ लगुच देन वी विल गो टू द न्यूमेरिकल्स ऑफ फेरेडे सेकेंड ल आम एवं फेरेडे सेकेंड ल न्यूमेरिकल को जीवा बिफोर गोइंग टू द न्यूमेरिकल मुझ यार आउ गोटे फर्म भी लिखिदे यहाँ तो लिखि सारी थी नोट्स आकार मुझे आउ गोटे फर्म भी लिखुची तुम्हें नोटिस कर ना लेट्स फ्रम व्वाच दिस इक्वेशन एक्चुअली एक पर्यटन खत्म होगा एक पर्यटन कम्प्लीट होगा बट तापर आउ गोटे रिलेसन भी आम इन बनई पार्मा कण देख सपोज डब्ल्यू ए जि बाय जिंक इज इक्वल टू जेड ए जि बाय जेड जेड एन लिखला आम लेट सपोज आम ये जगह 96,500 आम डिवाइड करदे सो व्हाट यू विल गेट जेड एजी बाय जेड जेंक ये देख ये लिखि सारापर ये आउ गोटे फर्म आए से भी जानी था प्रोब्लेम रे हेल्प करसी तो न्यूमेरिकल्स करवार आगे मुझे कहीदे तो जेड एजी बाय जेड जेडें इज इक्वल टू मु सपोज कली डब्ल्यू एजी बाय 96,500 डिवाइडेड बाय डब्ल्यू एजी बाय 96,500 डिवाइडेड बाय डब्ल्यू जिंक ऑफ 96,500 डब्ल्यू एजी बाय 96,500 एंड डब्ल्यू जिंक आई एम सॉरी ओके सो बिफोर गोइंग टू द न्यूमेरिकल्स फर्स्ट लेट मी फाइंड आउट ए फाइनल इक्वेशन आम एत बोल तो कण पाइला तो गोटे प्रोब्लेम सल्व करवार लगे एमती गोटे फाइनाल पॉइंट लिखिदे कथा जे अमाउंट ऑफ सिल्वर डिपोजिटेड बाय अमाउंट ऑफ जिंक डिपोजिटेड इज इक्वल टू इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर बाय इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ जिंक एथेर किसी डाउट नहीं कहारी पुणी आम कौन पाइले अमाउंट ऑफ सिल्वर डिपोजिटेड बाय अमाउंट ऑफ जिंक डिपोजिटेड इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ जिंक पाइले आम सो यू कैन ऑल्सो राइट हियर जेहेतु या सांगरे ये समान आउ या सांगरे ये समान दुटार देख यार लेफ्ट हैंड साइड यार लेफ्ट हैंड साइड समान अच्छी सो डेफिनेटली दिस वन विल बी इक्वल टू दिस वन ऑर नॉट तो ये भी समान हे कि नहीं आ तुम आगे जाच जार इक्विपमेंट मास जितकी अधिका तार इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विपमेंट से अधिका हाँ सो वी कैन ऑल्सो राइट दैट जेड ए जी बाय जेड जिंक इज इक्वल टू ई ऑफ ए जी बाय ई ऑफ जिंक एटा भी आम लिखिपर माने तार इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विपमेंट मान रेसीो इक्विपमेंट मास रेसीो सागर भी सामान हाँ यहाँ ये दुई थ्रु प्रूफ हो गला सो इट इज द फाइनाल कंक्लूजन ऑफ फेरेडेस लॉ जहाँ के बेस्ट करी तुमको न्यूमेरिकल पकावा बुझीपार ये कनसेप्ट तो जिन कहली इक्वेशन के लिखली जे डब्ल्यू ए जी सागर डब्ल्यू जिंक डब्ल्यू ए जी सिल्वर डिपोजिटेड और जिंक डिपोजिटेड रेसीोटा इक्विवेलेंट मास रेसीो सागर सामान इन बाहरी जी आर इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट रेसीो सागर भी सामान तो डेफिनेटली इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट रेसीोटा इक्विवेलेंट मास रेसीो सागर भी सामान हाँ तो से गोटे फाइनाल कनक्लूजन लिखिदेली आउ इटाके बेस्ट करी तुम न्यूमेरिकल्स मैंने भी पचराबा सो लेट्स सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स ऑन दिस फेरेडेस सेकेंड लॉ ओके लेट्स सॉल्व दिस प्रॉब्लम ऑन दिस इलेक्ट्रो फेरेडेस सेकेंड लॉ सो व्हेनेवर यू आर फेसिंग एनी
problem, first try to read the whole question thoroughly and try to find out what are the data given and what you are asked to calculate. Ko data diya hai ji ebong tumako kon calculate kariya pai koha hai ji taku tike question pura padhla pore tumor idea hei jibo. Here what is it is asking, calculate the electrochemical equivalent of copper and Ag when that of H2 is 0.00004, atomic mass of Ag is 108, atomic mass of copper is 63. So ei pura question ko padhla pore mu jani paruchi data mate jaha diya hai chi given, that is two things is given, that is the atomic mass of copper, atomic mass of copper you are given, atomic mass of copper you are given, then you are given atomic mass of Ag. And what is atomic mass of Ag? Atomic mass of Ag is your 108. This is given, and you are asked, and also one more thing is given, electrochemical equivalent of hydrogen. It is likha hai kyunki calculate the ECE of Cu and Ag when that of H2 is this one. Mane electrochemical equivalent of H2 you are given, that is 0.0004. And remember, at your equivalent mass of hydrogen, equivalent mass of hydrogen is always 1. Equivalent mass of hydrogen jodi asila tumhe taku 1 apply karibo. Got my point? It is not molecular mass I am talking about the equivalent mass of hydrogen. Equivalent mass of hydrogen is 1, you will consider, or you will take 1 to that of equivalent mass of hydrogen. So in this path, these are the data given, and what you are asked ECE of, electrochemical equivalent of copper you are asked, and also you are asked electrochemical equivalent of silver. Tumku ee samastangara electrochemical equivalent tumku calculate karibar achi, and you are given, or tumku kua hai chi tame you are given the electrochemical equivalent of hydrogen. So Faraday's second law kon kahe, suppose WA by WB ame jodi calculate kariba electrochemical equivalent by ZA by ZB hi paribo, as well as equivalent mass of A by equivalent mass of B hi paribo. Eta mone ache to, suppose A au B ame deposit katha jodi kahiba, then WA by WB equal to ZA by ZB is equal to EA by EB. Emti thila equation ta amara, mane jitiki substance deposit houthibo tanko ratio ta तांगर इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट रेशियो सहित समान हेबो एवं इक्विवेलेंट मास रा रेशियो सहित समान हेबो. तो एही जगह रे हमको कोन यूज करिवार अछि, वी हैव टू यूज दिस थिंग ओनली, कारण एठी केते अमाउंट डिपॉजिट होउची से किछि हमको लेखि नाही. से हमको कहिछि जे इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ कॉपर इज दिस थिंग, एंड यू आर आस्क्ड द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ you are given electrochemical equivalent of hydrogen, and you are asked that of copper and silver. तुमको कॉपर और सिल्वर रा बाहर करिवा पई कहिजी. सो हाउ टू कैलकुलेट ऑल दिस थिंग, तुमको जल इक्विवेलेंट मास ऑफ हाइड्रोजन मु कहली 1, इफ आई एम सेइंग इक्विवेलेंट मास ऑफ हाइड्रोजन इज 1 हियर, सो व्हाट इक्वेशन यू विल यूज दिस इक्वेशन टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम. जेड ए माने सपोज आमे जेड ऑफ कॉपर कैलकुलेट करिवा, आमे कहाँ सहित कंपेयर करिबा, आमे हाइड्रोजन सहित कंपेयर करिबा, बिकॉज इट इज गिवेन, सो वी विल कंपेयर इट विथ हाइड्रोजन. सो व्हाट विल बी योर फॉर्मूला, जेड ऑफ सीयू बाय जेड ऑफ एच टू इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ सीयू, आमे कही मु कही एटा को तुम यूज करिवार अछि, डिवाइडेड बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ हाइड्रोजन. देखो जेड ऑफ सीयू तुमको कैलकुलेट करिवार अछि, जेड ऑफ एच टू तुमको दे छि, इंप्लाइज दैट जेड ऑफ सीयू तुमको कैलकुलेट करिवार अछि. जेड ऑफ एच टू केते, जेड ऑफ एच टू होउची 0.0005 अच्छी, क्लियर, इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ कॉपर केते, कॉपर रो वैलेंसी केते रहे 2 प्लस रहे, तो कॉपर रो वैलेंसी जेतु 2 प्लस रहे तो तार इक्विवेलेंट मास केते हेबो, इक्विवेलेंट मास ऑफ कॉपर केते हो, एटॉमिक मास,
एटॉमिक मास बाय वैलेंसी बाय टू, तो एटॉमिक मास कहते हैं 63 बाय टू 31.5। एटॉमिक मास ऑफ कॉपर, इक्विवेलेंट मास ऑफ कॉपर इज 31.5। सो यू विल हैव 31.5 बाय हाइड्रोजन इक्विवेलेंट मास कहते रहे 1 हेब। गॉट माय पॉइंट? यू गॉट इट समस्त बुझी पार लत की। तो हाइड्रोजन रो इक्विवेलेंट मास रहला 1, कॉपर रो इक्विवेलेंट मास रहला 31.5। तुमको जेड सी यू कैलकुलेट कर बार छी, वेरी सिंपल, नाउ यू कैन इजिली सॉल्व इट। सो जेड सी यू इज इक्वल टू, ये खाली मल्टीप्लाई हिजबो 0.00004 इंटु 31.5। वन तो डिवाइड हिची और डिवाइड करबा दरकार नै। तो आई होप यू ऑल कैन कैलकुलेट। सिमिलरली यू कैन यूज अनदर इक्वेशन टू कैलकुलेट द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर। व्हाट यू कैन यूज? जेड ऑफ सिल्वर बाय जेड ऑफ एच टू इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ एच टू। इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर कितने हम? सिल्वर रो वैलेंसी 1, एटॉमिक मास हो 108, तो इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर हो 108 बाय 1 इज इक्वल टू 108। आउ थरे कहि दउछि देखो, इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर बाय और तुम्हारे इक्वेशन कौन हम? योर इक्वेशन विल बी इक्विवेलेंट जेड ए जी, जेड ए जी बाय जेड एच टू इज इक्वल टू इक्विवेलेंट मास ऑफ ए जी बाय इक्विवेलेंट मास ऑफ एच टू। इक्विवेलेंट मास ऑफ ए जी के 108 बाय 1, बिकॉज ए जी रो वैलेंसी 1 रहे, तो इक्विवेलेंट मास हो गला 108। तो मैं इक्वेशन रे पुट कर दियो, जेड ए जी तुमको बाहर करिवार अछि, ए वैल्यू पुट करिवो जो डाटा रे दिया हि छि, एटा कैलकुलेट करलो 108, एटा होची 1। नाउ यू कैन इजीली सॉल्व इट। तो आंसर तुम्हारे कते आसीबो 108 इंटू 0.00004। तो आई होप यू ऑल क्लियर ऑन दिस प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम ऊपर समस्ते क्लियर हो गलो, मतलब लगुना इतना कह रही डाउट थी, बहुत सहज प्रॉब्लम, समस्ते कर पार्बा कथा। ओके ओके, दिस इज सम प्रॉब्लम फ्रॉम स्टेट ब्यूरो बुक। ये फेराडेस फास्ट लॉ भी बेस्ट थी, तो से इक्वेशन को मन पकेब दैट योर डब्ल्यू इज इक्वल टू जेड आई टी बा डब्ल्यू इज इक्वल टू जेड क्यू। ता उपर भी प्रोब्लेम आम डिस्कसन करवा, आउ किसी डिस्कसन करवा। सेकेंड लॉ प्रोब्लेम गोटे डिस्कसन करदेली। ये क्वेश्चन टाक देख, ये स्टेट ब्यूरो बुक रुचि मुझे लिखीदी पेज नंबर 75 ऑफ स्टेट ब्यूरो बुक, फास्ट नंबर क्वेश्चन टा अच्छे। सो व्हाट करेन्ट स्ट्रेंथ इन एम्पियर विल बी रिक्वयर्ड? करेन्ट स्ट्रेंथ इन एम्पियर विल बी रिक्वयर्ड कही मैंने तुमको आई मागिची टू लिबरेट 10 ग्राम ऑफ आयोडीन फ्रॉम के आई सॉल्यूशन। 10 ग्राम ऑफ आयोडीन तुमको लिबरेट करने कही, सो डब्ल्यू आई टू तुमको देदेला। सो यू आर गिवेन 10 ग्राम ऑफ आयोडीन दैट इज लिबरेटेड, तो डब्ल्यू आई टू तुमको देदेला फ्रॉम के आई सॉल्यूशन इन 1 आवर। टाइम तुमको देदेची, टाइम के तुमको 1 आवर कही। 1 आवर मान मुझे सेकेंड में कन्वर्ट करदेव सब बेले। 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनिट, 1 मिनिट इज इक्वल टू 60 सेकेंड, सो यू विल हैव 3600 सेकेंड, 3600 सेकेंड 1 आवर इज इक्वल टू तुम हो गला। सो यू आर गिवेन दिस थिंग एंड यू आर आस्क्ड टू आई, सो हाउ टू कैलकुलेट इट, एंड यू आर वेरी क्लियर दैट आई टी डब्ल्यू जदि देदेला मीन्स इट इज फेराडेस फास्ट लॉ विल बी एप्लीकेबल हियर। एंड व्हाट इज फेराडेस फास्ट लॉ? डब्ल्यू इज इक्वल टू जेड आई टी। सो हियर यू नीड द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ आई, बा तुमको एठी आयोडीन रो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट दरकार पड़ो। एठी तुमको दे दी इक्विवेलेंट मास ऑफ के आई दे दी 127। इट इज इक्विवेलेंट मास ऑफ के आई दे दी मीन्स दैट इज फॉर द आई यू विल कंसीडर दैट इज फॉर द आयोडीन यू आर गिवेन इक्विवेलेंट मास। सो हियर व्हाट विल बी जेड हियर? सो टू नो योर जेड यू हैव ए फॉर्मूला, इक्विवेलेंट मास डिवाइडेड बाय 96,500, ये गोटे फर्मूला थिला। आउ एठी तुम्हार इक्विवेलेंट मास दे दीची केते 127, सो जेड विल बी 127 बाय 96,500, दिस इज योर जेड। नाउ जस्ट पुट दिस वैल्यू इन दिस इक्वेशन एंड नाउ यू विल गेट योर आंसर। सो व्हाट इज डब्ल्यू हियर? डब्ल्यू इज 10 ग्राम, सो 10 इज इक्वल टू 127 बाय 96,500 इंटू आई यू हैव टू कैलकुलेट एंड टी इज हियर 3600। सो व्हाट विल बी योर आंसर? आई विल बी 10 इंटू 96,500 डिवाइडेड बाय
127 into 3600. This will be your answer. If you will solve this, then you will get, I hope, 2.11 ampere. बहुत easy question. मतलब लागू सब पिला बुझी पार्थि इक्विवेलेंट मास को यूज करके आम जेड कैलकुलेट कले ए फॉर्मूला आम जानी आगु तापर से जेड वैल्यू को ये पुट करदे तुम आंसर तुम्हें पाइ. आई होप दिस प्रॉब्लम इज क्लियर टू ऑल. ए प्रॉब्लम समस्त को क्लियर हो गला. दिस प्रॉब्लम इज क्लियर टू ऑल. ए प्रॉब्लम समस्त को क्लियर हो गला. किसी कह डाउट ना. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. आम नेक्स्ट प्रॉब्लम चल डिस्कशन करवा से पेज रे ही अच्छी. माने मुझे तुमको इलेक्ट्रोलेसिस लॉ रो फेराडेस लॉज ऑफ इलेक्ट्रोलेसिस रो सब प्रॉब्लम कर दूचे जहाद्वारा तुमको डाउट किसी ना रही. तार सेकंड प्रॉब्लम चलो ए करेन्ट मन रखी तो प्रॉब्लम कले ही तुम्हें कॉन्सेप्ट बेस क्लियर हे. नेक्स्ट प्रॉब्लम कहूँ ए करेन्ट ऑफ 3 एम्पियर. क्वेश्चन टा मुझे लिखिदे ए करेन्ट ऑफ 3 एम्पियर. ए करेन्ट ऑफ 3 एम्पियर पासिंग थ्रो ए करेन्ट ऑफ 3 एम्पियर पासिंग थ्रो AgNO3 सॉल्यूशन. पासिंग थ्रो AgNO3 सॉल्यूशन फॉर 20 मिनट्स. फॉर 20 मिनट्स डिपॉजिटेड 4 ग्राम ऑफ सिल्वर. 4 ग्राम ऑफ सिल्वर. सिल्वर 4 ग्राम डिपॉजिट करिवो. व्हाट इज ECE of silver. ECE रो फुल फॉर्म कौन. ECE रो फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ. इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर. तो कौन कौन दे देख ए करेन्ट ऑफ 3 एम्पियर दे मीन्स यू आर गिवेन I3 एम्पियर. ओके देन पासिंग थ्रो AgNO3 सॉल्यूशन फॉर 20 मिनिट. माने टी तुमको दे 20 मिनिट्स दे. सो यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू सेकेंड. सो 1 मिनिट इज इक्वल टू 60 सेकेंड. सो इट विल बी योर 6 × 12 1200 सेकेंड. सो 20 मिनिट्स मीन्स 1200 सेकेंड. जानपार समस्ते 6 × 12 बिकज 20 मिनिट्स 20 × 1 मिनिट आम 1 मिनिट इक्वल 60 सेकेंड कही पार्मा. तो 6 × 12 सेकेंड तो आम टी इज इक्वल टू होगा. तो टी इज इक्वल टू 1200 सेकेंड होगा. डिपोजिटेड 4 ग्राम ऑफ सिल्वर कही माने WAG तुमको दे दी 4 ग्राम. केते इजी क्वेश्चन देख. व्हाट इज ECE ऑफ AG इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट ऑफ AG. माने ZAG तुमको कैलकुलेट करवाई कही. इट इज अ वेरी इजी क्वेश्चन. याठू इजी तुम किसी पाइपर ना. तुम जब एमती क्वेश्चन पाऊस देन यू आर फॉर्चुनेट एनफ टू स्कोर 2 to 3 मार्क. बहुत भाग्यशाली कह तुम ए भाया क्वेश्चन तुम यदि पाच. केवल फर्मुला यदि मना अच्छी तुम आराम से प्रोब्लेम सल्व कर पार. फर्मुला कौन WZ IT. सो डब्ल्यू एटी दे 4 तुमको काढ़ जेड. आई दे 3 टी दे टी टाइम के टाइम दे 1200 सेकेंड. सो नाउ जस्ट सॉल्व इट के देख. इफ यू सॉल्व इट जेड इज इक्वल टू 4/3 × 1200. 3 × 1200 यहाँ सल्व करब आउ निजे लिख. मत लगुच लेट मी चेक फ्रॉम द आंसर. यस यू विल गेट 0.0011. इतक तुम्हें पाइब ZAG. मत लगुच समस्ते बुझीपार. ऑल क्लियर ऑन दिस. सो दिस प्रॉब्लम इज कम्प्लीटेड. दिस प्रॉब्लम इज कम्प्लीटेड. समस्ते बुझीपार ये प्रोब्लेमटा. ऑल क्लियर ऑन दिस. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. ओके सो दिस इज द थर्ड प्रॉब्लम ऑफ दैट सेम पेज. एंड दिस क्वेश्चन इज लिटिल बिट ट्रिकी. इट के ट्रिकी क्वेश्चन. क्वेश्चन प्रथम पढ़ा जाऊ. क्वेश्चन कौन अच्छी 0.2964 ग्राम ऑफ कॉपर वाज डिपॉजिटेड ऑन पेसेस ऑफ ए करेंट ऑफ 0.5 एम्पियर फॉर 30 मिनट्स थ्रू ए सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट. माने गोटे तुमको गोटे गोटे डाटा दिखाई. से डाटा रे कौन कहुई जो आम कॉपर सल्फेट को आम इलेक्ट्रोलिसिस करूचु से ही टाइम 0.2964 ग्राम ऑफ कॉपर डिपॉजिट होते समय रे
जबा के क्वांटिटी ऑफ करंट रे जदि आम 0.5 एम्पीयर करंट 30 मिनिट पाई आम पास करेबा तले एतकी ग्राम रो कॉपर डिपॉजिट होउची एटा तुमको गोटे एक्सपेरिमेंटल डाटा दिगला आई डाटा को यूज करके कहुई कैलकुलेट द एटॉमिक मास ऑफ कॉपर तुमको कहुई यही एक्सपेरिमेंटल डाटा को यूज करके तुम्हें प्रथम तुम्हें कौन कर कॉपर रो एटॉमिक मास कैलकुलेट कर ये गोटे पिला आईक्यू लगेबा कथा सो योर आंसर मस्ट बी क्लोज टू 63 तुम आंसर 63 आसवा कथा 63.4 63.5 एमती आसवा कथा बिकज फ्रम द प्रीवियस प्रॉब्लम डाटा यू हैव वेरी क्लियर द एटॉमिक मास ऑफ कॉपर इज 63.5 और 63. समथिंग गुटे हेसी तो यही जगह यही डाटा को यूज करके एटॉमिक मास के कैलकुलेट करा इन पहला गोटे पिलार कनसेप्ट स्टार्ट हबार कथा कॉपर डिपॉजिट जेन होउचे बोली कहिचे से कॉपर केमती डिपॉजिट होइतिबा कॉपर 2 प्लस आयन कॉपर सल्फेट रु बाहरबा आउ से दुईटा इलेक्ट्रॉन गेन करके रिडक्शन से कॉपर रे कन्वर्ट हो ठीक अच्छे नाउ व्हाट यू आर फाइंडिंग 1 मोल ऑफ कॉपर इज डिपॉजिटेड बाय पासिंग ऑफ 2 फेराडे ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यस और नो कहीं 2 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन अच्छे एक मोल हो 96,500 तो 2 मोल कते कूलम ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हवा माने 2 फेराडे इलेक्ट्रिसिटी तुमको दरकार एक मोल कॉपर डिपॉजिट करबार लगी 2 फाराडे माने केते 2 इंटु 96,500 कुलम रो इलेक्ट्रिसिटी तुमको दरकार कि नहीं 1 मोल कॉपर डिपॉजिट करबार लगी तो ये 1 मोल कॉपर रो मास जहाँ भी तुम्हें पाइब ताके आम तर एटॉमिक मास भी कहसूँ आम 1 मोल कॉपर रो मास के आम जितक भी पाइसूँ ताके आम तर एटॉमिक मास कहसूँ कि नहीं तो यही जगह तुमको बाहर करावार अच्छे जे एतकी कुलम पास कराले 1 मोल सब्सटेंस डिपॉजिट हेसी तो एतकी कुलम पास कराले जेतु 1 मोल सब्सटेंस डिपॉजिट हेसी तो तुमको कैलकुलेट इन करबार अच्छे एतकी कुलम पास करला परे केते अमाउंट रो सब्सटेंस डिपॉजिट हला 1 मोल कॉपर तो डिपॉजिट हला एटा कन्फर्म हो गलो आर 1 मोल कॉपर रो मास के आमे एटॉमिक मास कोसु इटा आमे आगरु जानिछु तो आमको बाहर करबार अच्छे जे एतकी कुलम पास कराला परे केते ग्राम रो कॉपर डिपॉजिट हला कारण जितकी ग्राम रो कॉपर डिपॉजिट हितिबा सारा 1 मोल कॉपर रो मास है आ 1 मोल कॉपर रो मास का मैं एटॉमिक मास कहसु तो इटा होय जे बेसिक क्वेश्चन दा ठीक एतले क्वेश्चन दा ट्रिकी कहली पहला तुम ई इक्वेशन रु क्लियर हे गलो जे एतकी मोल रो बा एतकी कूलम रो इलेक्ट्रिसिटी पास कराले जहाँ भी कॉपर डिपॉजिट हबा ताके आमे तार एटॉमिक मास कहमा तो एतकी कूलम रो कॉपर बा एतकी कूलम रो इलेक्ट्रिसिटी पास कराले केते कॉपर डिपॉजिट हबा सर केनु जानबो सेटा आमे जानमा ई डाटा के यूज करी पिला माने क्वेश्चन सर इने तो 63 आमे जानिचू बट तंकु इने सही 63 इने बाहर करावार अछि इनिस्टा बुझ तुमको इन से 63 इन्हें प्रूफ करावार अच्छे ना 1 मोल कॉपर रो मास तो 63 तो सरीगला जगार कि तुमको से जगार ये 63 वैल्यूटा बाहर करावार अच्छे सर केमती बाहर कराब ये डाटा के यूज करके डाटा काना कहूँ आपको डाटा कहूँ जी एतकी एम्पियर करे एतकी मिनिट लाइ पास कराले एतकी ग्राम डिपोजिट हेसी तो पहला क्वांटिटी ऑफ करंट के पहले डिफाइन कर दियो क्वांटिटी ऑफ करंट क्यू काना क्यू इज इक्वल टू आई टी आई के 0.5 तो आउ तुम टी के 30 मिनिट्स अच्छे तो सेकेंड्रे कर दिया जाए ना कुलम ना बाहर तो यू तुम्हें जदि कालकुलेट कर यू विल आई थिंक 36 18 18 95 सो यू विल गेट 900 सेकेंड तुम्हें यहाँ क्यू इज इक्वल सरी एंड सरी क्यू इज इक्वल टू तुम्हें पाइल 900 कुलम तुम्हें पाइल क्यू इज इक्वल टू 900 कुलम तो 900 कुलम इलेक्ट्रिसिटी पास कराले केते अमाउंट रो कॉपर डिपॉजिट हो डब्ल्यू सी यू केते जगह डब्ल्यू सी यू हो 0.2964 तो इन कहना जान लो तुम्हें 900 कुलम पास कराले एतकी कॉपर डिपॉजिट हो 1 कुलम पास कराले केते हबा आउ एतकी कुलम पास कराले केते हबा कहीं एतकी कुलम पास कराला परे 1 मोल कॉपर डिपॉजिट हेसी आउ 1 मोल कॉपर रो मास के आम एटॉमिक मास कहसूँ सो क्वेश्चन नाउ बिकम्स वेरी इजी सो 900 कुलम इलेक्ट्रिसिटी पास कराले लिखिदेव ऑन पासिंग 900 कुलम इलेक्ट्रिसिटी 0.2964 ग्राम ऑफ कॉपर डिपॉजिटेड कॉपर डिपॉजिटेड 1 कुलम पास कराले परे 0.2964 बाय 900 डिपॉजिटेड तो इन्हें केते कुलम बाहर करावार अच्छे आंकु आंकु बाहर करावार अच्छे एतकी कुलम रे केते पास हवा एतकी कुलम माने केते एटा 200 200 250 10 212 1 13 1 2 18 19 तो 193 कुलम पास कराले केते हवा 0.2964 एतकी मुने आर थ्रो लिखबो इंटू 19300 इटा कैलकुलेट करबो कल 000 इटा कैलकुलेट करबो
इतार वैल्यू तुम अराउंड आसी जा यू विल हाव ए वैल्यू अराउंड 63.5 आसी जा सो दिस ग्राम तो आम जानी जे एतकी कुलम पास करले एक मोल कपर डिपोजिट हेसी आर एक मोल कपर रो मास का हमें डेटमिंग मास भी कहमा तो से क्या कही पार्मा एतकी कुलम पास करले जेतु एतकी ग्राम डिपोजिट हो तो से लगी एटमिक मास ऑफ कपर हो 63.5। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन खाली गोटे पिला ये कनसेप्ट क्लीयर थी कथा यहाँ एक्चुअली ये कनसेप्ट क्लीयर होके से पिला ओके जड़े जदि ये कनसेप्ट क्लीयर हो गला ताके आउ प्रॉब्लम डिफिकल्ट ना लगे से यहाँ जानवा कथा आउ कुलम के बाहर करासी माने आईटी करी एम्पियर आउ सेकंड करी माने टाइम के सेकंड कन्वर्ट करासी यहाँ तुम ठीक कर भूल ना हुए आउ समस्त मुझे कहबी जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री तुम्हें जल्दी प्रिपेयर करोसी ल के नहीं कि जहाँ भी प्रोब्लेम अच्छे से सब तुम प्रिपेयर करुव अदरवैज तुम्हें इजी प्रोब्लेम आसी आउ तुम खाली ल लिखिकी पलि आसब जमी कोहलार्स लॉ प्रोब्लेम गोटे थी खाली कोहलार्स लिखिकी पलि आए तीन मार्क पाव आज प्रोब्लेम सागर कर पाँच मार्क कि सात मार्क पाइ पाँच आउ दुई थे सात थी और तीन आउ दुई थे पाँच थी तो लगी इलेक्ट्रोलिसिस ल फेराडेस ल पढ़ागला विथ प्रोब्लेम ही प्राक्टिस कर आउ गोटे वीडियो के तुम गोटे प्रोब्लेम कम्प्लीट है मुझ सल्यूसन कर सारापर ताके आउ थे निजे रफ रे प्राक्ट कर सो दैट तुम से कन्फिडेन्स आए रहा है हाई रहा आउ थे देखीदे ये प्रोब्लेम मैंने माइंड के ना आसे थे मुई जेने सल्व कली सर देख लापर ताके निजे रफ रे प्राक्ट कर आउ फेन भी जब किसी डाउट रोचे तुम से ही टाइम ही मतलब बाय फोन तुम्हें से डाउटा क्लीयर कर बुझेगा बहुत पिला मतलब पर्सनाली मेसेज करसन दैट्स अ वेरी गुड थिंग जेन पिला मैंने भी क्वेश्चन मुझे मे बी से एट द इनस्टाट डेलीवर ना करते भी मुझे डेफिनेटली दुई तीन घंटा पर तार डेलीवर करी मोर जहाँ एक्सपेक्टेशन रोज बाकी मेसेज मन के आस डाउट क्लियर के नहीं मुझे सब दुई तीन घंटे सब डाउट क्लीयर करदेसी बट बैचान्स जब बेस एमरजेन्सी थी तुम्हें मत कल भी करी किसी डाउट बाहर प्रोब्लेम सल्व कला बेले ठीक अच्छे सो वी विल एंड हियर एंड इन योर नेक्स्ट वीडियो लेक्चर वी विल डिस्कस अनदर टॉपिक दैट इज द गैल्वेनिक सेल and that is also important topic from your electrochemistry unit. Okay, thank you.